देखो ये कुछ मांग रहा था तो मैं इसके लिए खाने के लिए लाया। लो ये खाएगा नहीं अभी, ले खा। अब देखो मिलिट्री वाला डॉग लग रहा है हमें, मगर ये खा नहीं रहा। खा ले बेटा, ले ये रहा है चिकन। ये भी नहीं खाएगा भाई, इसे चिकन चाहिए बोल रहे हैं भाई। क्या खाएगा ये? चिकन खाएगा। ये चिकन खाएगा। 2 चीज़ हमने रख दी इसके सामने, बेकार हो गई। ये लो ख़राब कर दिया। अब बताओ, चिकन ये होता है इसलिए डॉग को पूछने के लिए डर लगता है यार। ख़राब कर दिया उसने खाना भी।